अच्छा तो दोस्तों कैसे हैं, उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। अच्छा दोस्तों ये सुजुकी स्विफ्ट है, इसमें ग्रू ग्रू की आवाज़ आप भी महसूस करें, आवाज़ आ रही है इसके व्हील बैरिंग से। कौन सी बैरिंग से आवाज़ आ रही है आपको चेक भी करवाएंगे उठाकर व्हील को। तो जो लोग चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और साथ में बेल के निशान पर लाजमी एंटर करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, मेहनत से वीडियो बनती है आप लोगों के लिए, तो लाइक आप लोग कम करते हैं आजकल। तो चलें ये आवाज़ आपको सुनाते हैं गाड़ी के अंदर। अच्छा तो नाजरीन देखें ये बैरिंग हमने टूटा हुआ निकाला है, जैसे आपको आवाज़ आ रही थी। तो इसको निकालने के लिए कुछ प्रोसेस होता है, ठीक है, जो कि शायद हर किसी को इसका तरीका ना आता हो बाहर निकालने के लिए कि बैरिंग को बाहर कैसे निकाला जाएगा। तो उसके लिए इसके आगे एक फ्रंट लॉक होती है, तो लॉक को बाहर निकालेंगे। लॉक को बाहर निकालने के बाद इसका क्या प्रोसेस है, वैसे इसको प्रेस मशीन होती है, जो प्रेस मशीन हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होती, तो हम विदाउट प्रेस के इसको बाहर निकालेंगे और इसका बैरिंग चेंज करेंगे, रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहिए। और बैरिंग कितने का मिल जाएगा सुजुकी स्विफ्ट का 2015 मॉडल, तो कितने का मिल जाएगा बैरिंग ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। जापानी डालना चाहिए या लोकल। अच्छा तो दोस्तों बैरिंग की जैसे कि इसकी जाली वगैरह जो थी वो निकाल दी, इसके जो बाल बैरिंग थे वो भी निकाल दिए बीच में से। अब इसको बाहर निकालने का तरीका है, ये इस तरफ से बाहर आएगा क्योंकि यहाँ पर प्रेस यहाँ पर तो क्या है, और कहीं से ऐसे बड़े शहर में मुझे पता है, मैंने देखी है कि उनके पास भी नहीं होती, तो बैरिंग वो भी ऐसे ही निकालते रहते हैं हथौड़ों की मदद से। तो यहाँ पर देखें अंदर इसका कट बना हुआ है और कोई इस तरह का बुश आप देखें जो यहाँ पर उसके ऊपर फिक्स आ जाए, ठीक है। ये देखें ये हम इसके ऊपर इन किनारियों के ऊपर फिक्स आ जाए, तो इसको यहाँ पर फिक्स करके उसके ऊपर हम इसको मारेंगे ताकि ये बाहर की तरफ आ जाए। तो चलें ट्राई करते हैं इसके ऊपर। अच्छा तो व्यूअर जो लोग भी हमारे चैनल पर हैं, ये बैरिंग हमने मंगवा लिया है, यहाँ पर पहुँच गया है। इसका नंबर भी मैं आपको मेंशन कर देता हूँ, अगर आपको ज़रूरत पड़ेगा तो नंबर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जापानी बैरिंग है, ठीक है। इसकी प्राइस यहाँ पर बहुत ज़्यादा लग रही है मुझे। ये देखें ये NSK के जापानी बैरिंग है, NSK, ये देख लें, ये इसका नंबर है जी। नंबर भी ऊपर देखें, नंबर आपको पता हो गया। रियर व्हील का बैरिंग, तो NSK का बैरिंग है, ठीक है। अब इसको लगाने का क्या तरीका है, प्रेस तो हमारे पास है नहीं है, ये कौन अक्सर निकल जाती है, तो आगे हम इसके कपड़ा रख लेंगे नीचे ताकि ये कौन निकले ना।
यानी कि बिल्कुल नीचे ना आए इसके, हल्का सा इसके आगे कपड़ा रख लेंगे। तो यहाँ पर इसको हम डाल देते हैं। और इसको डालने के लिए आपने देखें यहाँ ऐसी जगह में रखना है ताकि इसकी ये स्टड ख़राब ना हो। देखें ये स्टड अगर आप नीचे रख के और स्टड से ऊपर से आप मारेंगे, या तो आप इसके स्टड निकाल दें, ठीक है, तो फिर डालें। तो अगर आपकी इस तरह की कोई चीज़ है तो उसके ऊपर रख के आप इसके ये डाल लें। यहाँ पर एहतियात से काम लें। ये जो सील नज़र आ रही है ये ख़राब नहीं होनी चाहिए, अगर ये ख़राब होगी तो बैरिंग जल्दी ख़राब हो जाएगा। अच्छा तो दोस्तों देखें ये बिल्कुल मुकम्मल हो गया। बैरिंग विदाउट प्रेस के हमने इसको डाला है, बिल्कुल ओके है। तो डाल दिया है। रावलपिंडी, कराची, लाहौर शहरों में भी मैंने देखा है जो वर्कशॉपें हैं उन्होंने भी इतनी जदीद सामान नहीं रखे हुए। हम तो फिर भी विलेज एक गांव में रहते हैं तो फिर भी ये बैरिंग डालने का, वैसे डालना मकैनिक का काम नहीं होता लेकिन फिर भी हम सिखाते हैं। चलें कोई ना कोई सीखे इस काम से।